बहुत पुराने जंगल में जहाँ पेड़ इतने ऊंचे थे कि उनकी छाया में दिन भी रात सा लगता था, वहाँ रहता था मिट्टू, एक जवान मोर। उसकी पंखियों में नीला आसमान, हरा जंगल और सुनहरा सूरज सब समाया हुआ था। जब वो अपने पंख फैलाता तो जैसे पूरा जंगल रंगों से भर जाता। लेकिन एक बात थी जो मिट्टू को अंदर से तोड़ती थी, उसकी आवाज़। जब वो खुश होकर बोलता तो मैं कराओ जैसी आवाज निकलती और जंगल के सारे छोटे बच्चे हंस पड़ते। बंदर लोग तो बोलते, अरे मिट्टू, तू गाना मत गा वरना बारिश रुक जाएगी। शेर भी मुस्कुरा के कहता, बेटा तू चुप रहे, तेरी आवाज से हमारा डर खत्म हो जाता है। मिट्टू हर रोज तालाब के किनारे जाकर अकेला बैठ जाता। वहां वो अपने पंखों को देखता और सोचता, इतने सुंदर रंग हैं, फिर भी कोई मेरी आवाज सुनना नहीं चाहता। मैं तो बेकार हूँ। एक दिन बड़ी तेज बारिश हुई, जंगल भर गया, नदियां उबल पड़ी और जब बारिश रुकी तो आसमान पर सपने जैसा इंद्रधनुष खिला, इतना बड़ा और चमकीला कि लगता था जैसे किसी ने जंगल के ऊपर रंगों का पर्दा डाल दिया हो। वहीं तालाब के किनारे चुटकी आई, वो नन्ही सी हरी चिड़िया जो हमेशा मधुर गीत गाती थी। उसकी आवाज इतनी प्यारी थी कि फूल खिल जाते थे सुनकर। चुटकी ने मिट्टू को रोते देखा और पूछा, मिट्टू भैया, आज तो जंगल इतना खुश है, फिर तू क्यों उदास? मिट्टू ने आंसू पोंछते हुए कहा, चुटकी, सब मुझे सिर्फ हंसाते हैं, मेरी आवाज़ बकरी जैसी है, मैं कभी भी तेरे जैसे नहीं गा पाऊंगा, मैं तो बस बेकार हूँ। चुटकी ने अपने छोटे पंख से मिट्टू के पंख को छुआ और बोली, अरे बेवकूफ़, जंगल में कोई बेकार नहीं होता। तू अपनी आवाज़ से कंपेयर करता है मेरी आवाज़ से, लेकिन तो मेरी आवाज़ से कंपेयर क्यों नहीं करता अपने पंखों से? तेरे पंख जब नाचते हैं तो हवा भी रुक जाती है देखने के लिए। तेरे नाच से बादल भी शर्मा जाते हैं। तू गाना मत गा, तू तो अपना असली रूप दिखा। मिट्टू ने सोचा, लेकिन दिल अब भी डर रहा था। फिर आया पूर्णिमा का चांदनी रात का मेला, जंगल का सबसे बड़ा उत्सव। हाथी ने अपने सूंड से बाजा बजाया, बंदर ने जुगाड़ किया, बिल्ली ने नाच किया और शेर ने ढोल ठोककर सबको जगा दिया। सब अपनी अपनी ताकत दिखा रहे थे। जब मिट्टू का नंबर आया तो पूरा जंगल चुप हो गया। कुछ लोग हंसने लगे, अब ये बक-बक करेगा तो मेला बर्बाद। लेकिन मिट्टू ने आंखें बंद की, उसने अपने दिल की सुनी, फिर धीरे से पंख फैलाए और नाच शुरू किया। पहले तो हल्की सी सरसराहट हुई, फिर तेज हवा चली, उसके पंख चमके, नीला, हरा, सुनहरा, बैंगनी, जैसे चांदनी में इंद्रधनुष उतर आया हो। पंखों की हर हरकत से तारे जैसे झिलमिला रहे थे। जंगल की सारी मक्खियाँ, तितलियाँ, चिड़िया उसके इर्द गिर्द मंडराने लगी। फूल खिल गए, पेड़ झूमने लगे। एक लंबी देर तक सब चुप रहे, सिर्फ मिट्टू का नाच बोल रहा था। फिर एक छोटा सा खरगोश बोला, वाह कितना सुंदर। फिर हाथी ने सूंड उठा के चिल्लाया, मिट्टू मिट्टू, और पूरा जंगल एक साथ नाचने लगा। मिट्टू नाच रहा है, मिट्टू नाच रहा है। उस रात से मिट्टू समझ गया, आवाज़ सिर्फ एक ही चीज़ नहीं होती जो दिल को छू सके। कभी रंग बोलते हैं, कभी नाच बोलता है, कभी चुप्पी भी बहुत कुछ कहती है। और सबसे बड़ी बात क्या, जब तू अपने अंदर की असली ताकत को प्यार से बाहर लाता है तो लोग तेरी कमी को नहीं, तेरी खूबसूरती को देखते हैं। बड़ा मॉरल, दिल से। हर इंसान या मोर में कुछ ना कुछ कमी होती है, आवाज़, शक्ल, स्पीड या कुछ और। लेकिन अगर तू अपनी कमी को छुपाने की बजाय अपनी ताकत को इतना गहरा और प्यारा दिखाए तो वो कमी छोटी लगने लगती है और तेरी असली चमक सबके दिल में बस जाती है। दुनिया में सबकी आवाज़ अलग होती है, लेकिन जो दिल से अपना असली रूप दिखाता है वो कभी अकेला नहीं रहता। ब्लू पीकॉक।